नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माई चैनल। आज आप लोगों के लिए अस्ट्रा माइक्रोवेव प्रोडक्ट्स लिमिटेड शेयर के बारे में जानकारी लेकर आए हैं दोस्तों। ये शेयर दोस्तों अभी फिलहाल 829 रुपीज़ में इस कंपनी ट्रेड करे। इस कंपनी भी लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर 0.50% की गिरावट था। पिछले 5 दिन में दोस्तों मैंने 0.11% गिरावट, लास्ट 1 मंथ में 11% की गिरावट दोस्तों, लास्ट 6 मंथ में 28% की गिरावट, लास्ट 1 ईयर में 117% का प्रॉफिट दिखा है। लास्ट 5 ईयर्स में 970% का प्रॉफिट था। पिछले ऑल टाइम और रिटर्न के बारे में बात की तो भी 2863% का रिटर्न इस कंपनी जनरेट करके दे चुका है। इस कंपनी की मार्केट कैप है 7875 करोड़। इस कंपनी की स्टॉक पे 65 दोस्तों, बुक वैल्यू ₹102 है, ROE 15% है, फेस वैल्यू ₹2 है। इस कंपनी में इन्वेस्टर है दोस्तों, प्रोमोटर्स 6.54, FIS 4.67, DIS 13.57, पब्लिक लोग 75%। नंबर ऑफ शेयर होल्डर दोस्तों 93,505 नंबर ऑफ शेयर होल्डर लोग इस कंपनी पर निवेश किया। इस कंपनी का प्रॉफिट भी मार्च 2023 में 70 करोड़ का प्रॉफिट था। 2024 मार्च तक इस कंपनी का प्रॉफिट 121 करोड़ तक इंक्रीज हो चुका है। इस कंपनी भी एक क्वार्टरली रिजल्ट भी बेहतरीन आ चुके हैं, बट अभी फिलहाल कंपनी लॉस में, गिरावट लो ट्रेंड में चल रहा है, बट आने वाले टाइम में ठीक ठाक प्रॉफिट में आ सकते हैं लॉन्ग टर्म के व्यू से दोस्तों। ठीक है, आप लोग सोच कर निवेश कीजिए। हम तो वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाता हूँ। थैंक यू, धन्यवाद।